अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे। तो आज का जो मेरा टॉपिक है ये है सिंपली बजरी पैरेट्स, जो आपने भी सिंपल ही रखे हैं, मैंने भी रखे हैं। मतलब सिंपल ये जो कॉमनली पैरेट अवेलेबल हो जाता है मार्केट से, आसानी से कहीं से भी मिल जाता है। ये बजरी सिंपल, अब इस पे ज़्यादा इतना बंदे को इन्वेस्टमेंट पैसा भी नहीं चाहिए होता है कि अब बंदे को नहीं। और अगर बंदे ने ग्रे का बिज़नेस करना तो उसके लिए 4-5 लाख तो मस्त चाहिए, क्योंकि लाख रुपए का तो ब्रीडर पेयर कम से कम मिलेगा। तो इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा 60-70 हज़ार रुपये चाहिए होंगे, जिससे बंदा 20-30-50 इतने पेड़ से स्टार्ट कर सकता है। तो ये सिंपली लोकल मार्केट में भी अवेलेबल होता है, इनको ख़रीदना भी कुछ इतना मुश्किल नहीं होता। ये चिक्स वगैरह भी बहुत ज़्यादा देते हैं साल में। तो काफ़ी, अगर एक ओवरऑल इनका देखा जाए तो ये काफ़ी मुनाफा बख्श बिजनेस है। और रखने में भी ये बहुत मंदिर बंदे को अच्छे लगते हैं यार, फिरते हुए परिंदे तो वैसे ही बहुत अच्छे लगते हैं मुझे भी। तो और इनकी तकरीबन एज होती है, अब अंदाज़ा होता है अब जितनी अच्छी इनकी डाइट रखोगी, एज भी इस पर डिपेंड करेगी, इनकी ब्रीड भी डिपेंड करेगी। और मेन लोगों का मसला इसमें पेश आता है, जोड़े नहीं लगते, अंडे बच्चे नहीं करते। तो मेन उस पर भी काफ़ी फैक्टर्स होते हैं, उस पर भी काफ़ी देर लग जाएगी, काफ़ी लंबा टॉपिक हो जाएगा, उसको भी मैं डिस्क्राइब करूँगा, बात करूँगा। लेकिन अभी तो हमारे पास इतना टाइम नहीं है, अभी तो हम शॉर्ट सी एक वीडियो बनाएंगे और शॉर्ट सी बात करेंगे। तो वो ये है कि अभी इनकी आप मेन है कि इनकी ब्रीडिंग ना करने की वजह होती है, अब पहले इनका इन्वायरमेंट सेट करें। क्योंकि मेरे पास भी अभी काफ़ी बर्ड्स ऐसे पहले स्टार्ट में थे कि जो ब्रीड नहीं कर रहे थे। मैं राउंड क्रेस्टेड का पेयर लाया था, वो अभी तक उसने ब्रीड नहीं की, क्योंकि पेयर उसका कंफर्म नहीं हो रहा। बस यही मसला है कि अब मैंने उसे अच्छा एरिया दिया है, तो काफ़ी मतलब ये पेयर अब सेट हो रहा है। तो ओवरऑल बात यह है कि ये काफ़ी एक अच्छा बिज़नेस है। तो अगर आप इसका सेटअप स्टार्ट करना चाहते हैं तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप ग्रे पैरट्स वगैरह से ना स्टार्ट करें, बजरी से स्टार्ट करें। तो ओके फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़। तो जाने से पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और सबसे ज़रूरी और इम्पोर्टेंट, चैनल को सब्सक्राइब करें।